तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू देसी ब्लॉगर टीके। और इस साल का ये मेरा पहला ब्लॉग है और क्या ही मस्त का दिन है। आज बहुत दिन बाद क्या ही पता घूमने निकला था अपना गांव में, और आज क्या मस्त बारिश हो रही है और क्या नज़ारा है। तो आज आप लोगों को थोड़ा सा एक सिनेमेटिक व्यू दिखाऊंगा अपने गाँव का, और इन्जॉय कीजिए वीडियो। होप आप सभी को अच्छा लगे।